अल्लाम कैसे हैं आप मेरा नाम है जुनेद और आप देख रहे हैं कहानी अनसुनी मैं आप सबको अपने चैनल कहानी अनसुनी पर खुश आमदीद कहता हूं और उम्मीद करता हूं कि आपको हमारे चैनल पर हर दफ़ा एक नई और मज़ेदार कहानी अनसुनी सुनने को मिलेगी तो आज की वीडियो का टॉपिक है एलिजैथ डॉम तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो बगैर आपका कीमती बहुत ज़्यादा अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा हो और हमारी एम अपने नाम नहाद शाही खून की लकीर की सदियों पुरानी साम्राज्य इकतदार के सिवा किसी चीज़ की नुमाइंदगी नहीं करती है इसके आबाव अज़ा में दुनिया को बेदरी तदारत तबाही जंगी जुराम इज्तमाहीसमत दरी और माजी के कई इस्लामी रियासतों समेत दीगर अमाम की सरासर लूटमार से भर दिया है बरतानवी सल्तनत बिला शोबा तारीख की सबसे बड़ी इलाकाई रियासत में से एक थी लेकिन ये जंगी जुनून और मुसलसल बड़े पैमाने पर गंदोारत पर क़ायम की गई थी बरतानवी अशलव्या की किसी भी फर्द को तो इज्जत देकर हम बुनियादी तौर पर उन तमाम बेगुनाहों का मजाक उड़ा रहे हैं जो बरतानवी जुल्म का शिकार बने ब्रिटिश एम्पायर की बुरी और जारहाना हुकमरानी का खुलासा इकबाज के, के जरिए किया जा सकता है बरतानवी सल्तनत पर सूरज कभी गुरु नहीं होता बाद में एक हिंदुस्तानी कौम परस्त ने तंजिया तबसरा किया क्योंकि खुदा खुद भी अंधेरे में अंग्रेज़ पर भरोसा नहीं कर सकता था हमें इस हकीकत को भी नहीं भूलना चाहिए कि यह मकलूबा बरतानवी बादशाहत थी जिसने 1917 में बिल्कुल डिक्लेरेशन का मंसूबा तैयार किया और इस तरह नसल परस्त इसराइल के क्याम की हमवार की बिलफोर्ड डिकलेशन का मत किसी और ने नहीं बल्कि यहूदी सेहूनी के रहनुमा लॉर्ड वाल्टर चाइल्ड ने बरतानवी दफ्तर खारजा को दिया था जिससे इस दस्तावेज़ पर खिताब किया गया था लेकिन बरतानवी सल्तनत इस दौर की सबसे ताकतवर ईसाई रियासत के तौर पर यहूदियों को खुश करने की ऐसी कोशिश क्यों करेगी जो तारीख के बेशर हिस्से में ईसाई अकीदत के सख्त दुश्मन समझे जाते रहे हैं यहूदियों ने हमेशा सैद मरियम रजी अल्लाह की किरदार कशी की और हजरत ईसा सलाम के मुखालिफ। थे यहाँ तक के बरतानवी बादशाह एडवर्ड अवल ने 1250 में पूरी यहूदी आबादी को इंग्लैंड से जिला वतन कर दिया था इसके साथ साथ इस और पुर्तगाल वगैरह के ईसाई हुक्मरानों भी ऐसे ही दूसरे इकदाम उठाए थे ताहम अठारह सौ के बाद से पूरी ईसाई दुनिया इंतहाई यहूदियों की हामी हो गई ये मुख्य मसीह जमीन की तब्दीली नहीं थी बल्कि ये जाहिर कर रही है कि यहूदी यूरोप और बरतानवी के ईसाई हुक्मरानों पर मजबूत असर व रसूख कायम करने में कामयाब हो गए हैं जो फिर सेहूनी कठपुतली बन गए ये असल व रसूख कैसे पैदा हुआ ये एक और दिन का मौजू है लेकिन बुनियादी तौर पर यहूदी मुफ़ाद पर मुबनी मालियाती ताकत थी जिसने इन्होंने ऐसी रियासतों के हुक्मरान अशरफिया से मुकम्मल तौर पर समझौता करने के लिए इस्तेमाल किया यही वजह है कि लॉर्ड वॉल्टर के अजीब व तो अजदात तो बैन अवी मालियात के मानी माहिर एम्बल रूट चाइल्ड ने मुबैना तौर पर कहा मुझे किसी भी मुल्क की रकम की फरहमी का कंट्रोल दे और मुझे इसकी परवाह नहीं कि कौन इसके कवानीन बनाता है एमेशल रूट चाइल्ड रूट चाइल्ड के मालियाती सल्तनत बनाए बनाई है और कहा जाता है कि बरतानवी सल्तनत पर इसका मालियाती कंट्रोल है जिससे वो पोशीदा सियासी ताकत में तब्दील करने के काबिल था तो यही आज की हमारी एलिजथ ड के बारे में तो कैसी लगी आज की हमारी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन